रात गहरी हो चुकी थी। काले बादलों से आसमान ढका हुआ था। बारिश लगातार बरस रही थी और बीच-बीच में बिजली की चमक गांव देवलपुर को रोशन कर जाती। सन्नाटा इतना था कि बारिश के बूंदें भी डरावनी लग रही थीं। इसी गांव में उस रात एक घटना घटी जिसने सबकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। रामकिशन, जो कस्बे से काम करके लौट रहा था, अंधेरे रास्ते पर चल रहा था। हाथ में लालटेन की, लेकिन हवा उसकी लौ बुझाने पर तुली थी। हे भगवान, इतनी तेज बारिश, काश घर जल्दी पहुंच जाऊं। अचानक उसे सड़क के दूसरी ओर से एक औरत की गाने की आवाज सुनाई दी। रामकिशन ने देखा, सफेद साड़ी में एक औरत खड़ी है। उसके बाल खुले थे और चेहरा बारिश की धुंध में छिपा हुआ था। बहन जी, आप यहाँ इतनी रात को? मुझे घर छोड़ दो। रामकिशन को दया आ गई और उसने उसे अपने साथ चलने का इशारा किया। बारिश बहुत तेज हो चुकी थी। रामकिशन को महसूस हुआ कि औरत के पैर जमीन को छू ही नहीं रहे। वो जैसे हवा में तैर रही हो। उसका दिल जोर से धड़कने लगा। ये मैंने देखा भी, या और उसी रोशनी में औरत का चेहरा दिखाई दिया। आधा सड़ा हुआ, लाल खून जैसी चमकती रामकिशन डर आंखें गया। उसके और दिल की धड़कन दानवी तेज हो गई। मुस्कान। औरत का स्वर बदल गया। अब वो अजीब भाषा में गाना गा रही थी। उसकी आवाज चारों तरफ गूंज रही। तू बचकर कहाँ जाएगा? ये देवलपुर की रात है, यहाँ से कोई नहीं निकलता। रामकिशन भागने लगा, लेकिन उसके पैर कीचड़ में धंस गए। पास ही गांव का पुराना कुआं दिखाई दिया, जिसके बारे में कहा जाता था कि वहां एक औरत ने आत्महत्या की थी। तभी गांव का पंडित हाथ में त्रिशूल और गंगा जल लेकर वहां आ पहुंचा। दुष्ट आत्मा, तेरे इस छलावे का अंत आज यहीं होगा। औरत जोर जोर से चिल्लाने लगी। उसकी चीख से पेड़ पौधे कांप उठे। तेज आंधी चली और औरत धुएं की तरह गायब हो गई। हे भगवान, बच गया मैं। ये छलावा हर बारिश की रात निकलता है। जब तक कुएं की हड्डियां निकालकर अंतिम अगले संस्कार दिन नहीं गांव होगा, वाले कुएं से ये हड्डियां आत्मा निकालकर चैन से नहीं उनका बैठेगी। दाह संस्कार करते हैं। सबको लगता है कि अब आत्मा मुक्त हो गई, लेकिन उसी रात फिर बारिश शुरू होती है और गांव के बाहर सड़क पर किसी राहगीर को वही गाना सुनाई देता है। कहानी खत्म नहीं हुई, क्योंकि बारिश की रात का छलावा आज भी देवलपुर की गलियों में भटकता है। अगर तुम कभी उस रास्ते से गुजर रहे हो और किसी औरत की आवाज सुनो, तो याद रखना,